हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल देसी मैकेनिक। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं मिनी ग्राइंडर। तो उसके लिए जो ज़रूरी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये हमारी 775 12 वोल्ट डीसी मोटर। ये हमने दो ढक्कन लिए हैं जिसको हम पाइप के दोनों साइड लगाएंगे। ये है पाइप का एक टुकड़ा। ये है हमारी ऑन ऑफ स्विच। और ये मैंने छोटे छोटे दो स्क्रू लिए हैं। और ये है स्नैक अडेप्टर। तो गाइज़, हमारा ये ग्राइंडर आपको कैसा लगा वो हमें कमेंट में बता देना। और हम इस मोटर को 12 वोल्ट से 28 वोल्ट के बीच में दे सकते हैं। तो आपको जिस हिसाब से यूज़ करना है उस हिसाब से आप इसको वोल्टेज दे सकते हो। और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग और जय हिंद।